हत्यारी लोमड़ी। एक लोमड़ी और चिड़िया में बहुत गहरी दोस्ती थी। दोनों हमेशा साथ साथ रहती, साथ साथ घूमने जाती, साथ भोजन करती और साथ साथ ही नदी पर नहाने के लिए जाती थी। जंगल के सारे जानवर लोमड़ी चिड़िया की मित्रता की बहुत प्रशंसा करते थे। जब दोनों घूमने जाती तो लोमड़ी जमीन का रास्ता नापती और चिड़िया आसमान की सैर करती हुई उड़ती। लोमड़ी चिड़िया के लिए दाना पानी खोजती और चिड़िया लोमड़ी के लिए किसी शिकार की खोज करती। एक एक कर दिन बीतने लगे। एक दिन वे इसी प्रकार घूमती घूमती बहुत दूर निकल गई। दोनों भूखी प्यासी जंगल में इधर उधर भटक रही थी। शाम होने को आई थी। लोमड़ी सुबह की भूखी थी, चिड़िया को भी भूख लगी थी। दोनों अपने घर का मार्ग भूल चुकी थी। रात होने पर जंगल का वातावरण ठंडा हो गया था। कड़ाके की सर्दी पड़ने लगी। सर्दियों के दिन थे। चलते चलते लोमड़ी और चिड़िया एक पेड़ के नीचे आकर रुक गए। यह तय हुआ कि रात वहीं बैठकर बिताई जाएगी और सुबह दिन के उजाले में अपने घर का मार्ग खोजना होगा। लोमड़ी ने हताश होकर अपनी सखी चिड़िया से पूछा, मुझे बहुत जोरों की भूख लग रही है, मेरे लायक कोई शिकार तुम्हें नजर आया? चिड़िया बोली, नहीं बहन, तुम्हारे लायक तो इधर कोई शिकार नहीं है। मैं उड़कर चारों ओर देख चुकी हूँ। एक दो जहरीले सांप अजगर यहाँ हैं, लेकिन तुम उन्हें खा नहीं सकती। सामने पेड़ से मोटा अजगर लिपटा है, पर वह तुम्हारे किसी काम का नहीं। उधर भूलकर भी मत जाना। यदि तुम वहाँ गई तो वह तुम्हें निगल लेगा। अजगर और जहरीले सांपों का नाम सुनते ही लोमड़ी के रोंगटे खड़े हो गए। उसने कांपती आवाज में चिड़िया से कहा, हाय दैया, इससे तो अच्छा यही है कि मैं भूखी ही यहाँ सो जाऊं। भूख तो तुम्हें भी लग रही होगी सखी। मेरा क्या है, मैं तो ऐसे ही सो जाऊंगी। तुम मेरी चिंता मत करो, मेरा पेट तो छोटा सा है। हम पंछियों को ज़्यादा भूख प्यास नहीं लगती, लेकिन मुझे तुम्हारी चिंता है। तुम तो मुझसे बहुत बड़ी हो, तुम्हारा पेट भी बड़ा है, तुम्हें मुझसे ज़्यादा भूख लगती होगी। चिड़िया ने दुखी स्वर में पूछा। लोमड़ी ने उत्तर देते हुए कहा, सो तो है बहन, परंतु क्या करूं? चलो छोड़ो, सुबह खाने का कुछ न कुछ इंतजाम हो जाएगा। आओ तुम भी मेरे पास सो जाओ। लोमड़ी के इतना कहने पर चिड़िया अच्छा कहती हुई उसके पास आ गई। कुछ देर बाद दोनों ने अपनी अपनी आंखें मूंद ली। भूखे को नींद भला कहाँ सुहाती है। यही हाल उन दोनों के साथ हुआ। दोनों को जोर से भूख लग रही थी, सो वे बहुत देर तक मन मारकर उसी प्रकार लेटी रहीं। इसी बीच चिड़िया की आंख लग गई। वह गहरी नींद में सो चुकी थी। लोमड़ी जागी हुई थी। भूख के कारण उसे नींद नहीं आ रही थी। जब उसने चिड़िया को गहरी नींद में सोते देखा तो मन ही मन सोचने लगी, कहीं इसके अंदर कपट तो नहीं, कहीं चिड़िया ने मेरे साथ छल तो नहीं किया। यदि यह मेरी तरह भूखी होती तो इतनी गहरी नींद में कैसे सोती? नहीं नहीं, इसने मेरे साथ छल जरूर किया है। मुझसे छिपकर इसने कहीं भोजन किया होगा, तभी तो खा पी कर आराम से सो रही है। इस धोखेबाज चिड़िया को तो सबक सिखाना ही होगा। यह जानबूझकर कहती रही कि तुम्हारे लायक कहीं शिकार नहीं है। मुझे भूखी मारने के लिए और छिप छिप कर अपना पेट भरती रही। धोखेबाज कहेगी, मैं इसे कच्चा चबा जाऊंगी। भूख तो वैसे भी लग रही है। इस धोखेबाज चिड़िया को खाकर मेरी आत्मा तृप्त होगी। इस प्रकार सोचती हुई लोमड़ी गुस्से में अपने दांत पीसने लगी और चिड़िया पर झपट पड़ी। चिड़िया लोमड़ी की आहट पाटते ही उठ बैठी और इससे पहले कि चिड़िया पर वह झपट्टा मारती, चिड़िया फुर्र से उड़ गई। लोमड़ी ने सोचा कि चिड़िया को पता चल गया है कि मैं उसकी जान लेना चाहती हूँ, उसे खा जाना चाहती हूँ। अतः उसने अपने चेहरे के हाव भाव बदलकर मुस्कुराते हुए कहा, तुम ऊपर क्यों उड़ गई बहन? क्या कोई बुरा सपना देखा तुमने? मैं तो केवल तुम्हारा हालचाल जानना चाहती थी। तुम्हें ज्यादा भूख तो नहीं सता रही? चिड़िया की जान में जान आई। वह अपनी सखी को भला क्या समझ बैठी थी। नहीं नहीं, उसने अवश्य ही कोई बुरा स्वप्न देखा था, वरना लोमड़ी इतनी खराब कैसे हो सकती है? भला उसकी सखी उसकी जान क्यों लेगी? चिड़िया ने धरती पर आकर कहा, मैंने कुछ और समझा था सखी, लेकिन तुम वैसी कैसी हो सकती हो? लोमड़ी मुस्कुराती हुई कहने लगी, मैं तुम्हारी सहेली हूँ, तुम्हें जान से ज़्यादा चाहती हूँ।
मेरे बारे में तुम ऐसे ख्याल मन में मत लाया करो। लोमड़ी चालाक थी, उसने बड़ी होशियारी से उस समय अपने मन की बात छिपा ली। चिड़िया बोली, मुझे गलत मत समझो बहन, हम पक्षियों की तो आदत होती है कि जब कोई प्रयत्न पूर्वक हमारे पास आता है तो हम झट सोते हुए भी जाग पड़ते हैं। लोमड़ी बोली, जाने भी दो इस बात को, आओ मिलकर सोते हैं। चिड़िया लोमड़ी के पास आकर बैठ गई। लोमड़ी को मौका मिल गया, वह इसी अवसर की तलाश में थी। बस यही मौका है कि इस चतुर चिड़िया को दबोच लूं और कच्चा खा जाऊं। यह सोचते हुए लोमड़ी ने चिड़िया को अपने पंजे में दबोच लिया। बेचारी चिड़िया बचकर उड़ भी न पाई। लोमड़ी के मन में क्या है, चिड़िया अब भली भांति जान चुकी थी। अपनी जान आफत में देखकर चिड़िया ने लोमड़ी से विनती की, मुझे छोड़ दो बहन, मैं निर्दोष हूँ। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है जो तुम मुझे मार डालना चाहती हो? लोमड़ी ने अपनी आंखों की पुतलियां फिराते हुए कहा, नहीं, इस बार मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी। तू धोखेबाज है, मक्कार है, तूने मेरे साथ छल किया है। मुझे भूखी रखकर तू अपना पेट भरती रही और अब चैन की नींद सोना चाहती है, लेकिन मैं तुझे चैन की नींद नहीं सोने दूंगी। अभी हम लोग पहुँचा कर रहूँगी, मैं तुझे कच्चा चबा डालूंगी। मुझे भूख लग रही है, तुझे मेरी भूख मिटानी होगी। चिड़िया अत्यंत दुखी स्वर में बोली, यदि मैं तुम्हारे कोई काम आ सकी तो मुझे खुशी होगी बहन, लेकिन खाने से पहले मुझे अपनी एक बात कहने का मौका दो। लोमड़ी जानती थी कि चिड़िया किसी न किसी बहाने उससे बचना चाहती है। उसने चिड़िया को डांटते हुए कहा, मूर्ख चिड़िया, तू समझती है कि मुझे किसी प्रकार से धोखा दे सकेगी? अब तेरा एक बहाना नहीं चलेगा, तुझे अब मेरे मुंह का ग्रास बनना ही पड़ेगा। इस समय मुझे भूख लग रही है, मुझे हर रात एक चिड़िया खाने की आदत है। यह कहकर लोमड़ी ने चिड़िया को अपने मुंह में भर लिया। फिर जैसे ही चिड़िया को उसने अपने दांतों में पीसना चाहा, चिड़िया के मुख से जोर से चीख निकली, बचाओ! चिड़िया की चीख सुनकर पास ही सो रहे दो जहरीले सर्प जाग पड़े। पेड़ से लिपटा अजगर भी चौकन्ना हो गया। तीनों सर्प पृथ्वी पर रेंगते हुए लोमड़ी के पास पहुंचे। इन तीनों ने मिलकर लोमड़ी को चारों ओर से घेर लिया। लोमड़ी का रक्त से सना मुंह और टूटे पंख देखकर अजगर सारी बात समझ गया। उसने क्रोध से फुंकारते हुए लोमड़ी से कहा, लोमड़ी, तू हत्यारी है, तूने एक निर्दोष पक्षी को मारा है। पक्षी निष्पाप होते हैं, वे किसी की हत्या नहीं करते, उन्हें मारना बड़ा भारी जुर्म है। लोमड़ी अपने बचाव में कुछ कह पाती या जान बचाकर भाग पाती, इससे पहले ही लोमड़ी का पैर अजगर ने अपने मुंह में भर लिया और लोमड़ी को साबुत निकल गया। लोमड़ी को खा पी कर पचाने के बाद अजगर पुनः उसी पेड़ पर जा लिपटा। वे दोनों विषधर भी अपने अपने स्थान पर जाकर लेट गए। शिक्षा, किसी के साथ बुरा करने पर बदले में बुरा ही प्राप्त होता है।